जय जगन्नाथ मु अम्लान नायक आसंतु नजर पकाइबा आज सारा दिन सबुठ बड़ खबर उपरे भिडियोटी को निश्चित शेष जाए देखा सहित आपण मान एरिया मानक कौन बड़ खबर अच्छी निहाती कमेंट माध्यम जनातु वीडियो भल लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब करने सहित घंटी ऑल करने भूलि देरी नक आरंभ करवा कौन। जय जगन्नाथ नंबर 1 राज्य में विकास पदक्षेप 16टी नुआ योजना घोषणा कले मुख्यमंत्री। एथर बजेट रे 16टी नुआ योजना घोषणा करछंती राज्य सरकार। ग्रामीण विकास परिवहन विकास चाषी उत्तम व्यवस्था करने दिगरे ध्यान देइछंती सरकार। सबुठार बड़ कथा कहछंती श्रद्धालुंक पई श्री जगन्नाथ योजना घोषणा करछंती सरकार, जेउथिरे विभिन्न जिल्लारू श्रद्धालु मागणारे आसी श्रीमंदिर बुलिबा सह महाप्रसाद सेवन करि परिबे। अंतर्दय गृह योजना पाई 2603 कोटी, सुभद्रा सुरक्षा पाई 153 कोटी व्यय बराद होची। श्री जगन्नाथ दर्शन योजना पाई 30 कोटी टंका, उत्तर ओडिशा विकास परिषद पाई 200 कोटी, दक्षिण ओडिशा विकास परिषद पाई 200 कोटी, ओडिशा पृष्ठ मिशन पाई 100 कोटी, बकुल वन उन्नयन योजना पाई 50 कोटी टंका, आम शिमिलीपाल योजना पाई 50 कोटी, आदर्श मंडी व्यवस्था पाई 50 कोटी, शहीद लक्ष्मण नायक आदर्श विद्यालय पाई 100 कोटी, प्रवासी ओडिया और संपर्क पाई 110 कोटी, मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना पाई 12 कोटी, स्वच्छ ओडिशा योजना रे खर्च हेबो 261 कोटी, आमे पढ़िबा आमे भाषा रे योजना पाई 25 कोटी, अटल बस स्टैंड योजना पाई 1266 कोटी, समृद्ध सहरर योजना रे खर्च हेबो 408 कोटी। नंबर 2 बजेट रे पेंशन को नहीं बड़ घोषणा। विधानसभा रे मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी आसंता आर्थिक वर्ष 2025-26 पई बजेट उपस्थापना करछंती। 2,90,000 कोटी बजेट आगत करछंती। एथिरे 37,800 कोटी कृषि बजेट रहिछि, जहां गत वर्ष तुलना रे 12% अधिक रहिछि। चलित बजेट रे मधुबाबू पेंशन योजना पाई 5,370 कोटी व्यय बराद करा जायछि। जातीय वयस्क और पीड़ितांक पाई 2,181 कोटी, इंदिरा गांधी जातीय पेंशन योजना पाई 1,016 कोटी, वयस्कंक पाई गृह योजना रे 51 कोटी व्यय बराद होची। सेपरी ब्लॉक रे निशा निवारण पुरस्कार योजना दिशा पाई 14 कोटी व्यय बराद करा जायछि। एथर बजेट रे स्वास्थ्य क्षेत्र को प्राधान्य दिया जायछि। गोपबंधु जन आरोग्य योजना पाई 6,249 कोटी, मुख्यमंत्री स्वास्थ्य सेवा मिशन पाई 3,881 कोटी, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन पाई 2019 कोटी और निर्माण पाई 997 कोटी व्यय बराद होची। नंबर 3 राज्य बजेट कृषि पाई 37,838 कोटी व्यय बराद। मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी विधानसभा रे 2025-26 आर्थिक वर्ष पाई राज्य बजेट उपस्थापना करछंती। यह बीजेपी नेतृत्वाधीन राज्य सरकार प्रथम पूर्णांग बजेट। आगामी आर्थिक वर्ष पाई मोट 2,90,000 कोटी टंकार बजेट उपस्थापना करा जायछि। बजेट्र प्रथम भाग रे से कृषि बजेट संपर्क रे घोषणा करथिले। कृषि क्षेत्र पाई 2025-26 बजेट रे मोट 37,838 कोटी टंकार व्यय बराद करा जायछि, जहाकी चलित आर्थिक वर्ष तुलन में 12% अधिक। मुख्यमंत्री कहते जे राज्य में मोट जनसंख्यार 80% ग्रामांचल में रहती और सेमानक मध्यरु अधिकांश कृषि उपरे निर्भरशील। कृषि और कृषकों सशक्तिकरण पाई मोट 14,701 कोटी टंकार व्यय बराद करा जायछि। समृद्ध कृषक योजना रे चाषी मानकु सर्वनिम्न सहायक मूल्य तुलन में अधिक अर्थ इनपुट सहायता आकार में प्रदान करा जाउछि। फल रे धानर सर्वनिम्न सहायक मूल्य क्विंटाल पिछा 3100 टंका को वृद्धि पाइछि। नंबर 4 आज युक्त 2 परीक्षा कॉपी रोकवा बोर्ड पक्षर विभिन्न पदक्षेप। आज युक्त 2 बोर्ड परीक्षा यह परीक्षा देवे 3,93,618 परीक्षार्थी। कला 2,47,391 जन, विज्ञान 1,14,980 जन, वाणिज्य 25,526 जन और धंदामूलक शिक्षा 5,721 जन परीक्षा देवे। मोट 1,276 केन्द्र में परीक्षा देवे पिला बोली कहते सीएचईसी परीक्षा नियंत्रक प्रशांत कुमार परिड़ा। से आहरी मध्य कहते जे युक्त 2 परीक्षा निमंते 205 हब रे मजबूत रही प्रश्नपत्र। सकाळ 8:30 रे हब रु बाहरी सेंटर रे पहुंचब प्रश्नपत्र। सीसीटीवी कैमरा रे 5 स्तरीय स्क्वाड व्यवस्था रे स्वच्छतार सह परीक्षा करबा को सीएचईसी प्रस्तुत रही। सकाळ 10 टारू दिन 1 जाए हेबो परीक्षा। नंबर 5
एणिकी श्रमिक कल्याण बोर्ड कार्य हेब सरल ऑनलाइन हेब संजोग श्रमिकों कल्याण और कार्य सहज करने ओडिशा कोठाबाड़ी और अन्य निर्माण श्रमिक कल्याण बोर्ड अधीन में शेष आदाय संक्रांत सेप्टर संजोग समस्यार समाधान करी एहाकु समन्वित करने परिप्रेक्षी में राज्य उन्नयन आयुक्त तथा अतिरिक्त मुख्य शासन सचिव श्रीमती अनु गर्ग अध्यक्षतार एक बैठक लोकसभा भवन में अनुष्ठित होता। राज्य सरकार श्रम और कर्मचारी राज्य बीम विभाग प्रमुख शासन सचिव श्रीमती चित्रा आरुमुगम शेष संग्रहकारी माने आदाय करुथिबा शेष अर्थ को बोर्ड को निरवच्छिन्न भावे निर्धारित समय मध्य जमा करने एवं एथिपाई निर्माण श्रमिक पोर्टाल सहित सॉफ्टवेयर एककीकरण आवश्यकता रही संपर्क में से सूचना देथिले। नंबर 6 4 लेन हेबो राज्य राजपथ कार्यकारी हेबो मुख्यमंत्री परिवहन योजना राज्य में थिबा समस्त राज्य राजपथ गुड़ी को 4 लेन विशिष्ट करा सहित नुआ करी 3000 किलोमीटर रास्ता निर्माण हेबो एथिपाई 6502 कोटी टंका व्यय बराद कराजिबो बोली मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी बजेट उपस्थापना समय सूचना दैछंती। सेहीपरि जातीय राजपथ प्राधिकरण कर्तृपक्ष भली ओडिशा राज्य प्राधिकरण सड़क संस्था गठन कराजिबो। ग्रामीण परिवहन व्यवस्था लगी मुख्यमंत्री परिवहन योजना कार्यकारी हेबो। एही योजना 1085 कोटी टंका व्यय बराद होइछि। नंबर 7 मैच पूर्व विवाद स्टेडियम रु हटा जाइछि भारतीय पताका आसंता काली ठारू आरंभ हेबाकु जाउछि चैंपियंस ट्रॉफी। एही टूर्नामेंट रो प्रथम मैच कराची रे पाकिस्तान एवं न्यूजीलैंड मध्य खेला जिवो। 1996 विश्वकप पर यह प्रथम थर पर पाकिस्तान एक आईसीसी टूर्नामेंट आयोजन करुछि। सुरक्षा कारणरू भारतीय दल पाकिस्तान ले मैच खेलिब नाही। भारतीय दल समस्त मैच दुबई रे खेलिब। तबे मैच पूर्व एक बड़ विवाद देखा देछि। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी आरंभ होगा पूर्व सोशल मीडिया रे एक वीडियो भाइराल होबार लागिछि। ए वीडियोटी कराची नेशनल स्टेडियम जो चैंपियंस ट्रॉफी रे अंशग्रहण करुथिबा देशगुड़िकर पताका उत्तोलन करा जाइछि किंतु एथिरे भारतीय पताका नाही। एही वीडियो सामना को आसिबा परे एबे विवाद आरंभ होइछि। नंबर 8 विश्व प्रसिद्ध रथयात्रा को जगिबो एआई कैमरा। पुरी रथयात्रा पाई लागिबो एआई कैमरा। एने प्रक्रिया आरंभ हो जाइथिबा सोमवार पुरी एसपी विनीत अग्रवाल गणमाध्यम आगे प्रकाश करचंती। एने जो बड़दाण्ड रे कैमरा लगाइबा कार्य आरंभ होछि। प्रति वर्ष कोटी कोटी भक्त रथयात्रा देखिबाकू बड़दाण्ड रे जमा हेउथिबा बेले सेमानक उपरे नजर रखिबो एही स्वतंत्र कैमरा। अन्य पक्षरे श्रीमंदिर प्रशासन भक्त निवास गुड़िक नाम नकली वेबसाइट खोल जाई श्रद्धालु और पर्यटकों को ठका जाउथिला। अनेक लोक और पर्यटक भक्त निवास पाई पंजीकरण करी पुरी आसिबा परे ठकामीर शिकार होउथिबा अभियोग करा जाउछि। एनै अभियोग परे श्रीमंदिर प्रशासन पक्षरु कड़ा पदक्षेप ग्रहण करा जाइछि। नंबर 9 रेल स्टेशन ने फेब्रुआरी 26 पर्यंत प्लाटफॉर्म टिकेट बिक्री उपरे प्रतिबंधक। प्रयागराज रे चलिथिबा महाकुंभ को जीवा पाई दिल्ली रेल स्टेशन गुड़िकरे प्रबल भिड़ हेउछि। निकटरे नूआदिल्ली रेल स्टेशन ले दला चकटा घटना रे 18 जनकर मृत्यु होइतिबा बेले प्राय 20 रु 25 जन आहत होइतिले। सूचना अनुसार एही घटना परे नूआदिल्ली रेल स्टेशन ले फेब्रुआरी 26 पर्यंत प्लाटफॉर्म टिकेट बिक्री उपरे प्रतिबंधक लगा जाइछि। अर्थात महाकुंभ सरिबा पर्यंत एही निषेधादेश जारी रहिबो। सेहीपरि दिल्लीर अन्य रेल स्टेशन गुड़िकरे प्लाटफॉर्म टिकेट बिक्री संपर्क में रेलबाई निष्पत्ति नेछि। रेल अधिकारी अनुसार यात्री मानकु छाड़िबा पई संपर्कीय माने मध्य सेमानक सहित प्लाटफॉर्म को आसिथांती जहा फल रे भीड़ वृद्धि पाई थाए। नंबर 10 खाली पड़िथिबा डाक्तरी पदवी पूरण हेबो। 5248 डाक्तरक नियुक्ति पई चलिछि प्रक्रिया। खूब शीघ्र राज्य में पूरण हेबो खाली पड़िथिबा डाक्तर पदवी। 5248 एमबीबीएस डाक्तर नियुक्ति प्रक्रिया आरंभ होइछि। लोकसेवा आयोग को यह पद पूरण पाई सुपारिश करा जाइछि बोली विधानसभा रे एही सूचना दैछंती स्वास्थ्य मंत्री मुकेश महालिंग। प्रश्नकाल रे उत्तर रखी स्वास्थ्य मंत्री कहचंती जे राज्य में अनेक डाक्तरी पदवी खाली पड़िछि। वर्तमान 5248 एमबीबीएस डाक्तर नियुक्ति पाई प्रक्रिया चलिछि। एहा सह 126 दंत चिकित्सक नियुक्ति लागि मध्य लोकसेवा आयोग को सुपारिश करा जाइछि। एहा सह मंत्री सबु जिला हॉस्पिटल ले कैंसर चिकित्सा व्यवस्था रहिबो। डे केयर सेंटर रे एबे केमोथेरापी देबारे व्यवस्था भी रहिबो। नंबर 11 13 सहर रे 35 डिग्री टपिला पारद। आसंता काली ठारू बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा।
आसंता काली ठारू राज्य में बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा हेब। पश्चिमा वायु प्रवाह जोगु 4 दिन जाए वर्षार संभावना अछि। आसंता काली मयूरभंज, केन्दुझर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, देवगढ़, सुंदरगढ़, अनुगुल, ढेंकानाल और बालेश्वर में घड़घड़ी सह वर्षा होइपारे। पाणीपाग विभाग एभली आकलन करिछि। 19 तारिख में स्वल्पर वर्षार संभावना रही। 20 तारिख में मयूरभंज, केन्द्रापड़ा, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, देवगढ़, सुंदरगढ़, अनुगुल, ढेंकानाल, झारसुगुड़ा, संबलपुर, रायगड़ा, गजपति, गंजाम और बालेश्वर स्वल्परू मध्यम धरणर वर्षा होइपारे। एसबु जिला भितरु किछि स्थान रे बिजुली और घड़घड़ी सह वर्षा होइपारे। नंबर 12 तमिलनाडु को दियागला जयललिता जबत संपत्ति। तमिलनाडुर दिवंगत पूर्वतन मुख्यमंत्री जे जयललिता संपर्कित आय बहिर्भूत संपत्ति मामला रे जबत होइतिबा संपत्ति को कर्नाटक सरकार शनिवार तमिलनाडु सरकार को औपचारिक भावे समर्पी दैछंती। 2 दिन धरी चलिथिबा प्रक्रिया रे समस्त मूल्यवान सामग्री तमिलनाडु अधिकारी को हस्तांतर करा जायछि। एही सब मूल्यवान सामग्री कर्नाटक विधान सौध कोषागार रे सुरक्षित थिला। एही हस्तांतरण प्रक्रिया रे कर्नाटक सरकार निकट रे जमा 27.558 केजी सोना भूषण समेत 1116 केजी रूपा, 1526 एकर जमी कागजपत्र, नगद 2.20 लाख टंका एवं अन्य मूल्यवान वस्तु तमिलनाडु सरकार को समर्पी दिए जाइछि। नंबर 13 भारत टैक्स 2025 को संबोधित कले प्रधानमंत्री। भारत टैक्स 2025 फेब्रुआरी 14 रु 17 2025 पर्यंत भारत मंडपम रे आयोजित हेउथिबा एक मेगा ग्लोबल इवेंट। यह अनन्य कारण यह कंचा मालू प्रस्तुत उत्पाद पर्यंत समग्र बयन मूल्य श्रृंखला को गोटे छता तले आनी थाए। भारत टैक्स प्लाटफर्म बयन शिल्पर सबुठारु बड़ एवं व्यापक कार्यक्रम अटे। यह 2टी स्थान रे विस्तारित एवं समग्र टेक्सटाइल इकोसिस्टम को प्रदर्शित करिथाए। एथिरे 70 रु अधिक सम्मेलनी अधिवेशन, राउंड टेबल, पैनेल आलोचना और मास्टर क्लास मध्य रहिछि। नंबर 14 पृथ्वी को माड़ी आसुछि बड़ विपद, धक्का हेबो शक्तिशाली एस्ट्रॉयड। पृथ्वी को माड़ी आसुछि बड़ विपद, धक्का हेबो शक्तिशाली एस्ट्रॉयड। ध्वंस होइजिबो 3 देश। नासा वैज्ञानिकों सतर्कवाणी, बाजिला सतर्क घंटी। ध्वंस हेबो 3 देश, विशेषकर भारत, पाकिस्तान एवं बांग्लादेश प्रति विपद अधिक। ग्रहण 2024 YR4 उपरे विश्वर सब वैज्ञानिकों नजर। पूर्वर वैज्ञानिक माने पृथ्वी सहित धक्का हेबार 1% संभावना नहीं करथिले भविष्यवाणी। एबे किंतु यह 2.3% को वृद्धि करिसेंती। फलरे बढ़ुथिबा विपद को नहीं चिंतित वैज्ञानिक। तेबे चिंताजनक विषय हेउची यार गति और आकार जणा नहीं। नंबर 15 पुणी मातिले माओवादी कले आईईडी विस्फोरण, जणे जवान गुरुतर। मालकानगिरी जिला सीमांत छत्तीसगढ़ बीजापुर जिलार उसुर जंगल में माओवादी माने आईईडी विस्फोरण करछंती। एथिरे जणे सीआरपीएफ रो कोब्रा जवान गुरुतर जवान को रायपुर मेडिकल को अधिक चिकित्सा पाई पठा जायछि। माओवादी दमन ऑपरेशन ले जवान जाइथिबा बेले एही विस्फोरण होइथिला। नंबर 16 कोटी कोटी लोकंको पाई भल खबर, ईपीएफओ रे बड़ परिवर्तन। कर्मचारी भविष्य निधि संगठनर कोटी कोटी सदस्यों पाई एक बड़ खबर अछि। सरकार एबे ईपीएफओ पाई एक शुद्ध स्थिरीकरण संरक्षण पांठी सृष्टि करने को विचार करुछंती। यार लक्ष्य हेबो ईपीएफओ रो 6.5 कोटी रु अधिक सदस्यों को सेमानकर भविष्य निधि पांठी अवदान उपरे एक स्थिर शुद्ध हार प्रदान करबा। रिपोर्ट अनुसार श्रम एवं नियुक्ति मंत्रालय ए संपर्क में एक आभ्यंतरीण अध्ययन आरंभ करिछि। एही अध्ययन आधार में ईपीएफओ सदस्य माने निवेश उपरे पाइबाकु थिबा रिटर्न व्यतीत एक स्थिर शुद्ध हार पाई पारिबे। बजारर उत्थान पतनर प्रभावरु सदस्य मानकु सुरक्षा देबा पई एही पदक्षेप निया जायछि बोली विश्वास करा जाउछि। नंबर 17 राज्यरु 4 वर्ष रे 36,000 महिला और 8,000 शिशु निखोज, 453 दलाल गिरफ। राज्य में दिनक दिन आपराधिक कार्यकलाप बढ़िबारे लागिछि। राज्य में महिला और शिशु निखोजर उद्वेग स्थिति रही। 2020 रु 2024 गत 4 वर्ष मध्य राज्य 36,420 जन महिला निखोज होइथिबा बेले 8,403 जन शिशु भी गायब हो जाइछन्ति। गृह रे विधायक चक्रमणि कहरक प्रश्न रे उत्तर रखिछन्ति मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी। मुख्यमंत्री कहिछन्ति केवल महिला और शिशु निखोज होइछन्ति ता नुहे, राज्य बाहर को महिला और नाबालिका को चालाण मध्य करा जाउछि। 4 वर्ष रे 421 महिला और बालिका को चालाण करा जाइथिबा बेले एथिरे संपृक्त 453 जन दलाल को गिरफ्त करा जाइछि। शिशु श्रमिक भाबे नियोजित 748 जन को उद्धार मध्य करा जाइछि।
नंबर 18 आसिला दिल्ली सीएम को शपथ ग्रहण तारीख नाम घोषणा विलंब को नहीं आती सिंह को टार्गेट निर्वाचन सरिला फलाफल भी बाहरिला हेले किए हेबो राजधानी दिल्लीर नुआ मुखिया ताहा स्पष्ट होई नाही एहारी भितरे सीएम को शपथ ग्रहण को नहीं नुआ तारीख सामना को आसीची 19 नुहे 20 तारीख रे शपथ नेबे मुख्यमंत्री सेपटे सीएम नाम घोषणा को नहीं विलंब हेउथिबारु बीजेपी को टार्गेट करिसेंती पूर्वतन मुख्यमंत्री तथा आप नेत्री आतिशी दिन पर दिन गडुची हेले दिल्ली नुआ मुख्यमंत्री नाम को नहीं सस्पेंस जारी रही निर्वाचन फलाफल 10 दिन पर भी किए हेब दिल्ली नुआ मुख्यमंत्री अंक छेड़ुनाई यार भितरे शपथ ग्रहण नुआ तारीख सामना को आसी 19 नुहे 20 तारीख रे दिल्ली मुख्यमंत्री शपथ नेबे बोली विशेष सूत्ररू जना पड़छि। नंबर 19 एणिकी श्रमिक कल्याण बोर्ड कार्य हेब सरल ऑनलाइन हेब संजोग श्रमिकों कल्याण और कार्य सहज करने ओडिशा कोठाबाड़ी और अन्य निर्माण श्रमिक कल्याण बोर्ड अधीन शेष आदाय संक्रांत सेफ्टवेयर संजोग समस्यार समाधान करी एहाकु समन्वित करने परिप्रेक्ष्य में राज्य उन्नयन आयुक्त तथा अतिरिक्त मुख्य शासन सचिव श्रीमती अनु गर्ग अध्यक्षतार एक बैठक लोकसभा भवन में अनुष्ठित होता। राज्य सरकार श्रम और कर्मचारी राज्य बीम विभाग प्रमुख शासन सचिव श्रीमती चित्रा आरुमुगम शेष संग्रहकारी माने आदाय करुथिबा शेष अर्थ को बोर्ड को निरवच्छिन्न भावे निर्धारित समय मध्य जमा करबा एवं एथिपाई निर्माण श्रमिक पोर्टाल सहित सॉफ्टवेयर एककीकरण आवश्यकता रहिथिबा संपर्क रे से सूचना देथिले। नंबर 20 राज्य रे आईएएस और आईपीएस अधिकारी मरुड़ी राज्य रे 66 आईएएस एवं 69 आईपीएस पदवी खाली पड़ी बोली विधानसभा रे विधायक अरुण साहू प्रश्नर उत्तर रे मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी प्रकाश करिसेंती। राज्य रे मोट 248 आईएएस मध्यरु 182 जन कार्यरत अछंती एवं 22 आईएएस अधिकारी केंद्रीय डेपुटेशन ले जाइछंती। सेहिपरि 195 आईपीएस पदवी मध्यरु 69 पदवी खाली पड़ी 10 आईपीएस अधिकारी 5 वर्षरु ऊर्ध्वरु हेबो डेपुटेशन ले अछंती बोली मुख्यमंत्री प्रकाश करिसेंती। नंबर 21 प्रकाश पाइला बीजेपी 13 जिला सभापति नाम प्रकाश पाइला बीजेपी 13 जिला सभापति नाम गत सेप्टेम्बर 2 तारिख पार्टीर सांगठनिक पर्व 2024 आरंभ होता। गत जनवरी 25 तारिख दिन प्रथम पर्यायर 23 जिला सभापति नाम तालिका प्रकाश पाइथिला। गतकाली राज्य निर्वाचन अधिकारी प्रताप चंद्र षडंगी सांसद अनुमोदन क्रमे 13 जिला सभापति नाम तालिका प्रकाश पाइछि। नंबर 22 प्रत्येक ब्लॉक रे गोटिए लेखाए शीतल भंडार प्रत्येक ब्लॉक रे खूब शीघ्र गोटे लेखाएं शीतल भंडार खोल एने विधानसभा सूचना देइछंती खाद्य और जोगाण मंत्री कृष्ण चंद्र पात्र। एसहित मंत्री आहरी जोठी मंडी व्यवस्था नहीं सेठी मंडी व्यवस्था खूब शीघ्र हेब सेठाकू चाषी किभली निज शस्य सुरखुरी आनी बिकिबे ताहार व्यवस्था अतिरिक्त प्रोडक्ट को किभली स्टोर करी रखिबे तापाई शीतल भंडार व्यवस्था प्रत्येक ब्लॉक रे गोटे लेखाएं शीतल भंडार निर्माण पाई योजना करा जाउची। प्रत्येक चाषी को तांकर मान्यता मिलिब किपरि चाषी उत्पाद नष्ट हेब नाही सठिक दाम पाइबे से नहीं व्यवस्था चली तुरंत पदक्षेप नियाजिब बोली मंत्री कहचंती। नंबर 23 दरदाम वृद्धि रे राज्य कम केंद्र सरकार अधिक दायी महंगामाड़ी राज्यवासी हंतसत नित्य व्यवहार्य द्रव्य मूल्य वृद्धि सरकार विफल शीर्षक मुलतवी प्रस्ताव उपरे बीजेडी विधायक अरुण साहू मंतव्य। दरदाम वृद्धि रे राज्य कम केंद्र सरकार अधिक दायी खाइबा तेल ठारू जोता चप्पल जालरू पाल अटारू डाटा 2 चकिया 4 चकिया हाइवा सबूर दाम बढ़ी स्वास्थ्य बीमा और मुढ़ी रे भी जीएसटी लागू होची बैंक जमा सुध कमी ए सरकार रे साधारण लोकों मूल्य कमी। विधायक अरुण साहू 2014 और 2024 तुलनात्मक चित्र दे सरकार को टार्गेट करछंती। 2014 रे एलपीजी गैस रो दाम थिला 410 टंका वर्तमान 980 टंका रे पहुंची।